बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से होंगे। प्लीज़ नाज़रीन, मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को दूसरों तक ज़रूर शेयर कर दिया करें। मेरे चैनल का नाम है हसीना ब्यूटी टिप्स और मैं हूँ डॉक्टर मानूर, जो आपके लिए बहुत ही अच्छे से टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरा ये टॉपिक ज़रूर पसंद आएगा। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आपको मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। जाने से पहले आपसे सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, मेरी वीडियो को दूसरों तक ज़रूर शेयर कर दिया करें। और वो लोग जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें। जो रेड वाला बटन है उस पर सबसे पहले आप क्लिक करें, ताकि आपको मेरी हर वीडियो देखने का मौका मिल सके और मेरी जो भी नई वीडियो आती हैं आप तक पहुंच जाएं। तो थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वो भी आपके पसंद के टॉपिक के साथ।